हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ अंकित वर्मा और आप देख रहे हैं लेक्चर 2 ऑफ जायरोस्कोप। पिछले लेक्चर में हमने इसका बेसिक पढ़ा था, फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से जायरोस्कोप को पढ़ा था। जायरोस्कोपिक टॉर्क को हमने पढ़ा था, कैसे किसी रोटेटिंग बॉडी पे लगता है। जब हम किसी रोटेटिंग बॉडी को कुछ एंगुलर मोशन, कुछ एंगुलर वेलोसिटी देते हैं तो उस पर एक टॉर्क लगता है। उसकी डायरेक्शंस को हमने देखा था और डिफरेंट डिफरेंट हमने एक्सिस भी देखी थी। एक स्पिन एक्सिस थी, बॉडी प्रिसेशन करती है वो वाली एक्सिस, और एक जायरोस्कोपिक कपल की डायरेक्शन हमने देखी थी। तो उसी चीज को जल्दी से रिवाइज करके आज के लेक्चर में हम जायरोस्कोपिक इफेक्ट ऑन एरोप्लेन्स को देखेंगे, कैसे जायरोस्कोपिक इफेक्ट एरोप्लेन्स पे लगता है। ठीक है, डिफरेंट सभी के सभी हम देखेंगे कि कौन कौन से अलग अलग केसेस हैं, और लास्ट में हम दो न्यूमेरिकल करेंगे। एक गेट 2019 का 2 मार्क्स की प्रॉब्लम होगी और एक बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज की प्रॉब्लम होगी। तो इस तरह से मैंने लेक्चर को प्रिपेयर किया है। तो सबसे पहले देखते हैं कि हमने जो पिछले लेक्चर में एक्सिस पढ़ी थी वो कौन कौन सी पढ़ी थी। ये वाली जो एक्सिस थी, अगर हम कोई भी बॉडी को, यहाँ पर कोई रोटर लगा हुआ था और उसको देख रहे थे, तो यहाँ पर इस एक्सिस के जो पैरेलल, इस रोटर के, इस रोटेटिंग बॉडी के पैरेलल जो एक्सिस है, इसको बोलते थे स्पिन एक्सिस। सपोज दिस इज एक्स एक्सिस, और ये बॉडी मैंने बताया था प्रीसेशन मोशन करती है अबाउट वाई एक्सिस। ऐसे इस टाइप से पिछला लेक्चर देख सकते हैं, डायरेक्ट इस लेक्चर पे ना आए तो ज़्यादा क्लियर होगा। तो ये अबाउट वाई एक्सिस क्या होगी, प्रीसेशन प्रीसेशन एक्सिस होगी। और एक तीसरी एक्सिस थी जायरोस्कोपिक कपल एक्सिस, या ये वाला जो वेक्टर होगा वो क्या होगा, जायरोस्कोपिक कपल वेक्टर होगा। और एक और बात बताई थी, जैसे कोई भी रोटेटिंग बॉडी है, इस डायरेक्शन में क्या लगा होता है, स्पिन एंगुलर मोमेंटम लगा होता है, और ये हमेशा चेज किसको चेज करता है, टॉर्क एक्सिस को चेज करता है। तो ये जो बॉडी है, अगर आप टॉप से देखोगे, डिफरेंट डिफरेंट केस में ये एंटी क्लॉकवाइज भी कर सकती है, क्लॉकवाइज भी। ये रोटर की डायरेक्शन पे डिपेंड करेगा, जरूरी नहीं कि एंटी क्लॉकवाइज ही करेगी या क्लॉकवाइज करेगी। तो हम यहाँ से ऊपर से बैठ के देखते हैं इसको प्रीसेशन एक्सिस में कि क्लॉकवाइज घूमेगा या एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। ये हम पिछले लेक्चर में अच्छे से पढ़ चुके हैं, कोई दिक्कत हो तब भी बताना। अब हमने जो देखना है, डिफरेंट डिफरेंट प्लेन्स होते हैं, बहुत कंफ्यूजिंग होएगा नहीं तो। और एक का किसी का क्वेश्चन था कि ये इसी को चेज क्यों करता है, क्योंकि जो टॉर्क है वो क्या है, चेंज इन एंगुलर मोमेंटम, रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर मोमेंटम। तो एंगुलर मोमेंटम किस डायरेक्शन में चेंज हो रहा है, टॉर्क की डायरेक्शन में ही चेंज होता है। तो सबसे पहले हम प्लेन्स देख लेते हैं अच्छे से, प्लेन्स देख लेते हैं, एक मिनट। Suppose this is x axis, this is y axis, and this one is z axis. Okay, so कैसे हम इसको डील करें। ये जो इसके अबाउट क्या हो रहा है, ओमेगा क्या हो रहा है, स्पिन हो रहा है इस एक्सिस के अबाउट। क्लियर। तो मैं प्लेन्स बनाऊंगा, थोड़ा सा 3D व्यू है, बट लेकिन आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा ये। तो इसमें जो एक्स जेड प्लेन है, ये है एक्स जेड प्लेन, ये बहुत अच्छे से नोट कर लो आप। ये वाला जो प्लेन है एक्स जेड प्लेन है, और ये जो परपेंडिकुलर दिख रहा है आपको, ये वाला, ये वाई जेड प्लेन है। ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। और इसमें एक और प्लेन है एक्स वाई प्लेन। एक्स वाई प्लेन कौन सा है, ये वाला प्लेन है, सामने फ्रंट में है जो। ठीक है, ये वाला कौन सा प्लेन है, एक्स वाई प्लेन है। तो देखो यार, इस डिफरेंट डिफरेंट प्लेन्स पे डिफरेंट डिफरेंट काम हो रहा है। जैसे कि एक्स जेड प्लेन है, कौन सा, एक्स जेड प्लेन है जो, उस पे क्या हो रहा है, एक्स जेड प्लेन पे ये एक्सिस ऑफ स्पिन है। इस प्लेन पे क्या हो रहा है, ये क्वेश्चन आ सकता है 1 नंबर पे। ये प्लेन ऑफ स्पिन है, ये प्लेन, ये क्या है, रोटर का जो प्लेन है उसके पैरेलल है। आप रोटर यहां लगाओगे उसके पैरेलल है, तो कौन सा प्लेन है, इसको बोल सकते हो प्लेन ऑफ स्पिन। एक्सिस ऑफ स्पिन तो हमने देखो देख लिया, ठीक है।
और वाई जेड एक है एक्स वाई। एक्स वाई कौन सा है? ये वाला जो फ्रंट वाला है। इसके अबाउट अब यहां से आप मतलब बैठ के देख रहे हो तो इसके अबाउट बॉडी क्या कर रही है? प्रीसेस कर रही है, प्रिसीजन कर रही है। ऐसे बॉडी क्या कर रही है? प्रिसीजन कर रही है। तो एक्स वाई को आप लिख लीजिए एक्सिस ऑफ प्रिसीजन, ओ सॉरी प्लेन ऑफ प्रिसीजन, और वाई जेड को लिख लीजिए प्लेन ऑफ, ये जो प्लेन है, ये इस प्लेन के अबाउट क्या लगता है? जायरोस्कोपिक, जायरोस्कोपिक कपल, उसका प्लेन है। तो ये चीज पिछले लेक्चर के लास्ट में रह गई थी तो मैंने इसको कवर अप कराया। अब मैं एरोप्लेन के बारे में जायरोस्कोपिक इफेक्ट जो लगता है उसको मैं आपको बताना चाहूंगा। उसके लिए छोटे बच्चे का मैंने एक एरोप्लेन लिया है। ये देखो, हंसी तो आएगी आपको। अब देखो होता क्या है। पहले बात तो देखो इसमें क्या होता है। ये वाला हिस्सा जो होता है वो नोज होता है, ये वाला हिस्सा टेल होता है। ठीक है, ये टेल है, ये वाला नोज है, यहाँ पर रोटर लगा होता है। ठीक है, ये इस और यहाँ पर आगे इस तरह से रोटर लगा होता है। और ऐसे जो यूज हुए थे फर्स्ट वर्ल्ड वार में यूज हुए थे। और इस मतलब ये मैंने बात पढ़ी है कि ये जो एरोप्लेन थे जो क्रैश होते थे जायरोस्कोपिक इफेक्ट के कारण ज्यादा क्रैश होते थे। अब वो क्या है वो हम देखते हैं। देखो, जब भी जो कोई एरोप्लेन है वो इस तरह से मूव कर रहा है, ऐसे ऐसे, ठीक है, देखो ध्यान से, ऐसे मूव कर रहा है तो इसके अंदर एक रोटर भी मूव कर रहा होगा, या कह लो इसका जो प्रोपेलर है वो मूव कर रहा है। अब जो जायरोस्कोपिक इफेक्ट है वो क्या करता है इस एरोप्लेन को, इसका जो नोज है इसको कई बार डिप कर देता है और टेल को अप कर देता है, ऐसे देख रहे हो, ऐसे ऐसे, और कई बार नोज को अप कर देता है तो ऐसे। तो ये जो इफेक्ट है, ये वाला इफेक्ट, ये जायरोस्कोपिक इफेक्ट है एरोप्लेन में। देखो वो जब टर्न करेगा बॉडी, क्यों लगेगा अब ये भी मैं बता दूं। जब भी ये अब उसको टर्न लेनी होगी पायलट को, ठीक है, बहुत ज़्यादा किलोमीटर, 800-900 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से वो आएगा और वो कुछ टर्न लेगा। जैसे टर्न लेते सार ही ये बॉडी क्या करेगी, अब आपने मतलब टर्न लिया तो आपने एक टॉर्क दिया, वो एक्टिव जायरोस्कोपिक टॉर्क दिया। तो वही जो मैंने पिछले लेक्चर में पढ़ा बताया था कि इसमें एक रिएक्टिव जायरोस्कोपिक लगेगा जो कि बॉडी को क्या करेगा, इस तरह से मूवमेंट करेगा। एरोप्लेन कैसे होगा, कई बार नोज इसका अप हो सकता है, डाउन हो सकता है, वो अब अलग अलग केस है, वही मेरे को बताना है आपको। और वही क्वेश्चन पूछा जाता है कि राइट टर्न लिया है, लेफ्ट टर्न लिया है, आप यहां से देख रहे हो, नोज एंड से देख रहे हो, या आप इसके टेल एंड से देख रहे हो। तो ये डायग्राम्स आपको शायद थोड़ा सा ज़्यादा समझ आया होगा, चाहे 10% ही ज़्यादा समझ आया हो, लेकिन आई थिंक आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। अब देखते हैं अलग अलग जो केस हैं। अब वो टाइम बचाने के लिए, क्योंकि टाइम बहुत लगता है समझाने में, मैंने इसीलिए डिफरेंट डिफरेंट केसेस पहले से ही बना के रखे हैं। ठीक है, तो ये जो एरोप्लेन था वो इस तरीके से है, इस तरीके से है, देखो, है ना, नोज इधर है और इसकी टेल इधर है और वो ऐसे मूव कर रहा है। और इसने लेफ्ट टर्न लेना है। लेफ्ट कैसे लेगा, पायलट यहां बैठा है, लेफ्ट किधर की साइड लेगा, ऐसे, सही बात है ना, राइट ऐसे लेगा और लेफ्ट कैसे लेगा, ऐसे लेगा। तो बॉडी कई बार ऐसे हो सकती है, ऐसे हो सकती है, वो किस पे डिपेंड करेगा, रोटर की डायरेक्शन पे डिपेंड करेगा। अब क्वेश्चन क्या है आप देख सकते हैं। क्वेश्चन क्या है, आपने व्यू कहां से किया, रियर एंड से, ये यहां से व्यू करोगे, ये नोज है और ये क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है जब आप इसे यहां से देख रहे हो, और इसने लेफ्ट टर्न लिया है। तो हमने इसका इफेक्ट पढ़ना, और बहुत ज्यादा सिंपल है। जल्दी जल्दी हम डिफरेंट डिफरेंट केसेस देखेंगे इसमें। जैसे कि सबसे पहले, और राइट हैंड स्क्रू रूल ही लगेगा इसमें। जब आप इसको यहां से देखोगे और रोटर जो होगा क्लॉकवाइज रोटेट करेगा, क्लॉकवाइज मतलब ऐसे क्लॉकवाइज रोटेट करेगा जब आप यहां से देख रहे हो। क्लॉकवाइज रोटेट करने का मतलब क्या है, जब आप यहां से देख रहे हो और रोटर क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है, देखो आप फिंगर को कर्ल कीजिए, सबसे पहला काम फिंगर को कर्ल कीजिए। देखो आप यहां पर हो अभी इस जगह पे, और आप फिंगर्स को देखो क्लॉकवाइज कर्ल कर रहे हो, यहां से देख रहे हो, यहां से देखना है, बहुत कंफ्यूजिंग है, ध्यान से देखना, यहां से देखना है और फिंगर्स को देखो क्लॉकवाइज कर्ल कर रहे हो, और अंगूठा जो थंब है आपका किस डायरेक्शन में जा रहा है, इस डायरेक्शन में जा रहा है। तो आपने जो वेक्टर बनाना है
जो एंगुलर स्पिन एंगुलर मोमेंटम का जो वेक्टर बनाना है वो इस डायरेक्शन में बनाना है। इसको मान लो ये O है और इसको कुछ भी मान लो X मान लो। अब जब आपने इसको लेफ्ट टर्न देना है, मैंने क्या केस लिया पहला, आपने लेफ्ट टर्न देना, तो आप पायलट हो यहां बैठे हो, लेफ्ट टर्न कैसे दोगे अब इसको इधर की साइड, तो इसका जो ये एंगुलर मोमेंटम है, चेंज इन एंगुलर मोमेंटम, जैसे हमने पूरा प्रूफ ही पढ़ा, पिछला लेक्चर आप देख सकते हो, ये वाई है। क्लियर है? तो आपने एक इसको एक्टिव जायरोस्कोपिक जो टॉर्क दिया है वो इधर की साइड दिया है, तो जो रिएक्टिव जायरोस्कोपिक इफेक्ट है वो इधर की साइड लगेगा, जस्ट इसके अपोजिट। ये हम पिछले लेक्चर में देखो अब पढ़ चुके हैं, तो दोबारा रिपीट करना नहीं चाहूंगा मैं। तो ये जो है ये x मान लो और ये y मान लो, और y डैश और x डैश क्या मान लोगे, y डैश x डैश क्या मान लोगे, जो आपका रिएक्टिव जायरोस्कोपिक इफेक्ट है। ठीक है, बहुत आसान है, मैं इसको एक दूसरे तरीके से भी बताने वाला हूँ, कोई चक्कर नहीं है। ठीक है, जो जनरली NPTEL वगैरह में भी बताया गया, मैं ये अभी बुक के तरीके से बता रहा हूँ, वो दूसरे तरीके से भी बता दूंगा, कोई ऐसा घबराने वाला काम नहीं है। अच्छा, तो अब इस इफेक्ट के कारण एक्टिव जायरोस्कोपिक, जैसे ही आपको उसकी डायरेक्शन पता लग जाए तब बहुत आसान काम हो जाता है। तब आप अपनी फिंगर्स को इसी के हिसाब से, जो भी एक्टिव जायरोस्कोप उसकी तरफ अपना अंगूठा कर दीजिए। अंगूठा कैसे करोगे, इधर की साइड होएगा, देखो इधर की साइड, इधर की साइड है ना, है ना। मैं इसको दोबारा बना के दिखा देता हूँ, ऐसे अंगूठा मेरा किधर की साइड है, ऐसे की साइड है, राइट हैंड साइड, देखो इधर की साइड जा रहा है, अंगूठा की डायरेक्शन आप इधर दिखा दो, तो फिंगर्स कर्ल कैसे हो रही हैं, ऐसे हो रही हैं, ध्यान से देखो, फिंगर्स कर्ल्स कैसे हो रही हैं, ऐसे हो रही हैं, यानी कि ये वाला जो हिस्सा है वो उठ जा रहा है, और जो ऑब्वियसली जब ये हिस्सा उठेगा तो नीचे वाला जो दूसरा हिस्सा है वो क्या होगा, डिप होगा। तो इस केस में जो ये वाला केस है, इसमें क्या होगा, जब और एक और बात, वो क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा था, क्या कर रहा था, क्लॉकवाइज। तो देखिए ये जैसे एरोप्लेन था, ठीक है, जैसे मैंने बताया कैसा इफेक्ट पड़ रहा है, अंगूठा ऐसे की साइड, तो फिंगर्स मेरी ऐसे जा रही हैं, तो फिंगर्स ऐसे जा रही हैं, तो ये जो इफेक्ट करेगा इसके जो नोज को रेज कर देगा, और जो इसकी जो टेल है उसको डिप कर देगा। तो इस इफेक्ट के कारण ये जो इफेक्ट लगेगा इस एरोप्लेन पे, इसी को बोलते हैं जायरोस्कोपिक इफेक्ट ऑन एरोप्लेन। यही इफेक्ट लग रहा है इसको। जैसे इस बार कैसे हो गया एरोप्लेन, ऐसे चल रहा था, टर्न लेफ्ट लिया और यूं भी हो गया साथ में। क्लियर? अब ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते, क्योंकि मेरे को और भी केस इसमें पढ़ाने हैं, जैसे कि नेक्स्ट केस बहुत अच्छे से समझ आएगा धीरे धीरे अब इसमें ना। अब जैसे ये केस है, अब चलो इसी केस में कुछ मैं चेंज कर दूं, क्या हो जाएगा, जैसे मान लेते हैं अभी इसने लेफ्ट टर्न लिया था, राइट टर्न कैसे लेगा आप बताओ जल्दी से। राइट टर्न, अब सब कुछ सेम रहेगा, सब कुछ सही रहेगा था, राइट टर्न अब वो इधर से लेगा। तो एक्टिव जायरोस्कोपिक आपने टॉर्क इधर की साइड लगाया, तो रिएक्टिव जस्ट इसके अपोजिट लगेगा। तो अपनी फिंगर्स को इस एरो की साइड करो, और ये कैसे फिंगर आ रही है मेरी, ऐसे आ रही है, ध्यान से देखो, ऐसे। जब कोई चीज को आप ऐसे कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, ऐसे, तो वो क्या हो जा रहा है, यानी कि ऐसे हो जा रही है, ऐसे हो जाएगी। तो नोज क्या हो जाएगा इसका, डिप हो जाएगा, और टेल क्या हो जाएगी इस बार, लिफ्ट हो जाएगी। कैसे, ऐसे से ऐसे ना। अब की बार ये कैसा हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ऐसे। क्लियर? पहले कैसे हो जा रहा था, ऐसे हो जाता है। किस चीज पर डिसाइड हुआ, टर्न्स पे भी डिसाइड होता है। सेम ही केस है, ठीक है, आप देख भी रहे हो वहीं से ही, तो आपके देखने के नजरिए से भी डिपेंड करता है। तो पहला केस हमारा, लगभग 2 केस हमने कर दिए इसमें। अब एक और केस कर लेते हैं, जब हम सब कुछ सेम कर रहे थे और ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे थे। रोटर जो है आप देख रहे हो यहां से एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, तो कैसे घूमेगा, ध्यान से देखो, रोटर एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। एंटी क्लॉकवाइज मतलब, अब देखो यहां से देखो, आप यहां खड़े हो और रोटर कैसे घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज। क्लियर हो ही रहा होगा मुझे लगता है, इतने तेज हो आप। एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो ये जो अंगूठा है
वो किधर की साइड आ रहा है, इधर की साइड आ रहा है। क्लियर। अंगूठा कैसे आ रहा है, इधर की साइड, जब वो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। फिर से मैं बार बार रिपीट करने की आदत है। ऐसे अगर वो एंटी क्लॉकवाइज मेरे को दिख रहा है तो अंगूठा इधर की साइड आ रहा है, तो मैं जो स्पिन एंगुलर मोमेंटम का जो वेक्टर बनाऊंगा वो बनाऊंगा इधर की साइड। ओ, इसको मान लो ए मान लेते हैं। क्लियर। अब ये जो ड्राइवर साहब है, अब इनका मन है कि ये मान लेते हैं कि अभी तो मैंने इसमें लिखा नहीं है, कोई भी केस ले लेते हैं कि ये मान लेते हैं लेफ्ट टर्न लेते हैं। लेफ्ट टर्न लेने का मन है इनका। तो जब ये डायरेक्शन स्पिन, ये देखो, अब ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा भी इसमें उलझना नहीं है। जैसे ही आपको क्या एज्यूम करना है, आप एरोप्लेन के अंदर बैठे हो तो आप इस जगह पे हो अभी, और डायरेक्शन आपकी इधर की साइड जानी है। देखो, तो आप लेफ्ट टर्न कैसे बना के देखोगे। अब देखो, आप यहाँ बैठे हो तो लेफ्ट टर्न कैसे लोगे, ऐसे। राइट कैसे लेते, ऐसे, क्योंकि आप देखो एरो इधर की साइड है। यही सबसे कंफ्यूजिंग पॉइंट है जो बुक में समझ नहीं आता। तो ये जो वैल्यू दिखाओगे आप, इसमें क्या दिखाओगे, ये बी दिखाओगे, ठीक है। और आपने चेंज इन एंगल, ये तो वैसे ही चलो बना देता हूँ, इधर की साइड किया है। ये डायरेक्शन कौन सी होती है, चेंज ऑफ एंगुलर मोमेंटम की होती है। रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर मोमेंटम हमारा टॉर्क। तो ये सब उसी फंडे पे है, ठीक है। तो आपने जो चेंज लाया है वो इधर की साइड लाया, तो रिएक्टिव लगेगा इधर की साइड। अंगूठा अपना इधर की साइड करिए, इसी की, किसकी डायरेक्शन में, इस वाले के, ऐसे। तो अपनी फिंगर्स को कर्ल कीजिए ऐसे, और फिंगर्स को कर्ल कीजिए। फिंगर्स को कर्ल करोगे तो ये नोज किधर की साइड जा रहा है, देखो नीचे जा रहा है। और ऑब्वियसली जब ये नोज नीचे जाएगा तो रियर एंड या इसकी टेल जो है वो क्या हो जाएगी, अप हो जाएगी। तो इस वाले केस में जो मैंने बताया था कि ये नोज को क्या करेगा, डिप करेगा, और टेल को क्या करेगा, अप करेगा। क्लियर। यही सेम चीज है सभी के सभी, कि अगर आप, अच्छा, जैसे कि अगले केस में अब अपने आप कर सकते हैं कि आप राइट टर्न लो, वो आप अपने आप करना, क्योंकि अब एक बार आपको एक सिरा मिल गया ना सवाल को करने का। अब मुझे नहीं लगता कोई भी केस आप इसमें छोड़ सकते हो, कोई भी। अब आप राइट टर्न लोगे तो ऐसे दिखाओगे एक्टिव जायरोस्कोपिक, तो रिएक्टिव कैसे लगेगा, ऐसे लगेगा। फिर तो अंगूठा किधर की साइड कर दोगे, इधर की साइड। फिर ये जस्ट इसके उल्टा हो जाएगा इसके केस में ही। तो ये तो दूसरा केस, मैंने तब भी इसको छोड़ा नहीं है। दो केस नहीं, मैं बल्कि 3 केस बताने वाला हूँ, ठीक है। देखो केस थर्ड, फिर मुझे लगता है कि आपसे कोई भी ये चीज़ पूछेगा तो आप आराम से बता सकते हो। ये तो मैंने बल्कि पहले से ही बनाया हुआ था कि टाइम कम लगे। अब ये जो एरोप्लेन है, पहले मुंह इधर की साइड था ना इसका, अब आप नोज की तरफ देख रहे हो, और जो आपका रोटर है एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है और ये लेफ्ट टर्न लेगा। मूव क्या है, टर्न लिख लो, या तो टर्न क्या लेगा, वो लेफ्ट लेगा। तो यार जब वो एंटी क्लॉकवाइज करेगा तो आप यहाँ से देख रहे हो, तो ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, यहाँ से देख रहे हो ऐसे एंटी क्लॉकवाइज घूम, ये इस हाथ का और उस अंगूठे का ही कमाल है बस। ये चैप्टर ऐसे करेगा तो अंगूठा इधर की साइड आ रहा है, तो मैंने ये देखो वेक्टर ओ ए वेक्टर बना दिया। लेफ्ट टर्न लेगा तो वो ऐसे ही लेगा, तो एक्टिव जायरोस्कोपिक कपल ये लगेगा, तो रिएक्टिव ये लगेगा। और अंगूठा मेरा इधर की साइड जा रहा है, इधर की साइड अंगूठा जा रहा है, तो घुमाओ फिंगर। फिर फिंगर जब घुमाओगे हो क्या रहा है, तो रियर एंड नीचे जाएगा और नोज क्या जाएगा, ऊपर जाएगा। इस केस में रियर, वो जो मैंने पहले केसेस में लिखा नहीं वो आप खुद लिख लेना रिकॉर्ड सुन के। रियर एंड जैसे मैंने बताया, इसमें रियर एंड क्या होगा, डिप होगा, और नोज क्या होगा इसका, लिफ्ट होगा। क्लियर। मुझे नहीं लगता कि अब कोई दिक्कत आने वाली है। कोई भी केस आप कर सकते हो, इधर से देख लो, है ना, रोटर की इधर से देख लो, ऐसे ही केस में, है ना, रोटर को इधर घुमा लो, इधर घुमा लो, जो भी केस आएगा मुझे ऐसा लगता है आप कर लोगे। उसका रीज़न क्या है, अब मैं देखो 2 क्वेश्चन करके दिखाऊंगा। अभी रिसेंट 2019 गेट 2019 का क्वेश्चन है, उसको मैं कराऊंगा, आपको लगेगा कितना आसान है। साथ में उसके ऊपर जो हमने कल फॉर्मूला देखा था पहले लेक्चर में, उसको भी कराएंगा। और साथ में डायरेक्शन मैंने आज सिखानी थी, डायरेक्शन, जिसमें बहुत लोगों को बड़ा हवा बनाया हुआ था कि बड़ी प्रॉब्लम है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। अब देखो गेट 2019 का क्वेश्चन है, इसने कहा एक रोटर है ऑफ अ टर्बो जेट इंजन ऑफ एन एयरक्राफ्ट हैविंग अ मास ऑफ 180 kg, आई की वैल्यू दी है अबाउट रोटर एक्सिस,
रोटर रोटेट्स एट अ कांस्टेंट स्पीड ऑफ 1100 रेडियन पर सेकेंड इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन व्हेन व्यूड फ्रॉम द फ्रंट ऑफ द एयरक्राफ्ट। नोज वाले साइड से आप उसको देख रहे हो और जो स्पीड है उसकी वो इतनी है और उसने लेफ्ट टर्न लिया है। अब कितने रेडियस से? 1.5 किलोमीटर के रेडियस से, यानी कि 1500 मीटर के रेडियस से उसने क्या लिया है? टर्न लिया है। फाइंड द जायरोस्कोपिक मोमेंट एंड डायरेक्शन ऑफ मोशन ऑफ द नोज। देखिए, चलिए सॉल्यूशन करते हैं इस क्वेश्चन का। सबसे पहली चीज इसने क्या दिया है हमें वो देखते हैं। आपने नोट कर ही लिया होगा, इसने आई की वैल्यू दी है हमें 10 और यूनिट अपने आप लिख लेना केजी मीटर स्क्वायर। ओमेगा की वैल्यू 1100 दी है, ओमेगा पी नहीं दिया, वो निकालना है क्योंकि मुझे पता है जायरोस्कोपिक कपल की वैल्यू होती है आई ओमेगा ओमेगा पी। आधा सवाल तो यहाँ पर हो जाएगा, लेकिन डायरेक्शन तो आज जो हमने सीखा उसी से हो पाएगी और देखना तुरंत होएगी। तो आई 10 दिया है, ये 1100 दिया है, ओमेगा पी नहीं दिया, लेकिन ओमेगा पी की जगह इसने ये दिया है जो टर्न लिया है उसने, उसका रेडियस दे दिया है 1.5 किलोमीटर, तो उसे मीटर में बदल लो। और स्पीड दी है एरोप्लेन की जिस हिसाब से उसने टर्न किया है, तो मतलब कह लो जैसे कोई भी चीज अब रोटेट कर रही है और अपनी डायरेक्शन बदल रही है। क्या कर रही है? जैसे कोई भी चीज मान लो कोई स्पीड, किसी स्पीड से रोटेट कर रही है, मतलब मूव कर रही है कोई बॉडी, और वो अब एक टर्न ले रही है जिसका एक रेडियस भी दिया है। तो ओमेगा हमें पता है क्या होता है, V/R। और जो टर्न लेती है और जो बॉडी टर्न मतलब प्रीसेस करती है, प्रिसीजन मोशन करती है, उसे ही तो टर्न बोलते हैं। तो ये ओमेगा कौन सा आएगा? ओमेगा पी आएगा। अब स्पीड भी इसने कितने में दी है? 800 किलोमीटर पर आवर में दी है। सिंपल एप्टीट्यूड है। देखो कैसे, सबसे पहले इसको मीटर पर सेकंड में बदलते हैं क्योंकि आंसर हमें किस में लाना है? रेडियन पर सेकंड में लाना है। देखते हैं, तो ओमेगा पी की वैल्यू जो आएगी 800 को 5/18 कर दो, ये तो आ गया मीटर पर सेकंड में। वी की वैल्यू, आर कितना है? 1500 मीटर। क्लियर? तो 5/800 5/18 आ गया और ये कितना आ गया? 1500 आ गया। ओके, तो अब आपकी सी की जो वैल्यू आएगी आई ओमेगा इंटू ओमेगा पी। अब कैलकुलेटर से तो ये 2 मिनट लगेगी आपको सॉल्व करने में, तो ये लास्ट में जो सॉल्व करके जो आएगा, और ये कितना आ गया? 9 से 4 और ये 44,000 अपॉन 27। 27 से गया 1 और कितना आ गया? 170 से कितने से जाएगा? 6 से जाएगा 162 और बचा 80 जाएगा 2 से, फिर कितना जाएगा? 26 260, तो ये गया 9 से 1629 पॉइंट कुछ वैल्यू आएगी। इतने न्यूटन मीटर ये वैल्यू आएगी। ठीक है, अब जो मेरा मेन मकसद था, जो आज का लेक्चर भी है, वो ये नोज इसका अप होगा या डाउन होगा, अब वो देखते हैं। केस क्या है जो हमने पढ़ना है, इसके ऊपर क्वेश्चन था। रोटर जो है कांस्टेंट स्पीड से जा रहा था और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटर मूव कर रहा है व्हेन व्यूड फ्रॉम द फ्रंट एंड। तो अब ये जो है आप यहां से देख रहे हो, ध्यान से देखना। आप बनाओ पहले, सबसे पहले हवाई जहाज, फिर उसके बाद आप क्या बनाओ कि आपने देख कहां से रहे हो? आप फ्रंट एंड से देख रहे हो और इसने लेफ्ट टर्न लेना है। फ्रंट एंड से देख रहे हो और ये क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। आप ध्यान से देखो, अब ये अगर ये रोटर क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, यहाँ से देख रहे हो क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, तुरंत क्या करो? क्लॉकवाइज बनाने के लिए आप यहाँ से ऐसे बनाओ और क्लॉकवाइज। अब आप यहाँ से देख रहे हो और क्लॉकवाइज कैसे होगा? ये ऐसे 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 क्लॉकवाइज। देखो आप यहाँ से देख रहे हो, यहाँ से, और ये रोटर कैसे मूव कर रहा है? देखो मेरी उंगली यहाँ देखो, क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। और अंगूठा किधर की साइड जाएगा? इधर की साइड जाएगा। तो ये तो हो गया स्पिन एंगुलर मोमेंटम का वेक्टर। अब इसने क्या लेना है? लेफ्ट टर्न लेना है। लेफ्ट टर्न, अब इसको नहीं ध्यान देना है,
इस पे नहीं ध्यान देना है अब कैसे लेफ्ट टर्न लेगा, ऑब्वियसली लेफ्ट टर्न ये इधर को लेगा, तो अब यहाँ फंस जाओगे। इसके हिसाब से लेफ्ट टर्न लो, सब भूल जाओ, हमें आंसर लाना है ना। तो लेफ्ट टर्न लेने का क्या ट्रिक है, ये लेफ्ट हैंड टर्न ये इधर की साइड होगा, अगर ये ओ वेक्टर और ये है और ये बी है, तो लेफ्ट एक्टिव जायरोस्कोपिक आप इधर लगाया, रिएक्टिव किधर की साइड लगाओगे, इधर की साइड लगाओगे। तो बस कुछ नहीं करना है, ये जो रिएक्टिव जायरोस्कोपिक आपने लगाया उसकी डायरेक्शन में अपना अंगूठा रख दीजिए, जो थंब है उसको ऐसे रख दीजिए इसी की डायरेक्शन में। मैं अब थोड़ा सा फिंगर, ये देखो इसकी डायरेक्शन में, इसके किसके, ये है हमारा रिएक्टिव, इसकी डायरेक्शन में रखा और उंगलियां देखो कैसे जा रही है मेरी, ऐसे जा रही है। ऐसे जाने से होगा क्या, ऐसे जाने से मतलब फिंगर्स जो मेरी ऐसे जा रही हैं, तो ये नोज को क्या कर देंगी, नोज को क्या कर देंगी, जब ये अब मैंने बनाया भी था ये ऐसे ही तो है ना, ऐसे है, तो जब फिंगर्स मेरी ऐसे जा रही हैं तो ये क्या करेंगी, नोज को क्या कर देंगे, डिप कर रही हैं, देखो डिप कर रही हैं, और इस टेल को क्या कर रही हैं, लिफ्ट कर रही हैं। तो आंसर जो इसका एक्यूरेट आएगा 1629.1 न्यूटन मीटर, और ऑप्शन में था नोज अप या डाउन, तो आंसर आप क्या बताओगे, नोज डाउन। बहुत आसान लग रहा होगा शायद अब तो आपको, हमेशा के लिए शायद अब ये आपका टॉपिक क्लियर हो जाएगा। कोई दिक्कत मुझे नहीं लगता, अब ज़्यादा ही इसमें आप प्रॉब्लम क्रिएट करना चाहोगे तब होगी, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत आने वाली है अब किसी को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन है, ये भी किसी भाई ने हमसे पूछा था, तो इसको देखते हैं। अब इसमें क्या कहा, क्वेश्चन पढ़ लो आप आराम से, एरोप्लेन है, स्पीड दी है उसकी, उसका एक रोटेशन दिया है, रेडियस दिया है, देखो सेम। इसकी कमाल की बात एक है कि ये 2019 की टेस्ट सीरीज का ही क्वेश्चन है, और देखो सेम ही क्वेश्चन गेट 2019 में आया, कमाल की बात है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ओमेगा पी निकालूं, क्योंकि मैं अभी ये क्वेश्चन करा चुका हूं, तो मैं बहुत जल्दी कराने वाला हूं इस क्वेश्चन को, क्योंकि आपको ओमेगा पी की वैल्यू क्या आएगी, वी अपॉन आर, सेम क्वेश्चन है, तो ये 90, ये तो बहुत आसान है उससे भी, तो 90 दिया है, और इसका जो रेडियस दिया है 50 दिया, इस बार कुछ कन्वर्जन करने की जरूरत नहीं है, तो कितना का 1.8 रेडियन पर सेकेंड। ओमेगा की वैल्यू, ओमेगा एस या ओमेगा बोल दो, जो कि स्पिन है, स्पिन एंगुलर स्पीड है जो हमारी, वो कितनी दी है, इसमें दी है कुछ नहीं, हाँ बिल्कुल दी है, 250 रेडियन पर सेकेंड एंटी क्लॉकवाइज दी है, व्हेन व्यूड फ्रॉम द नोज एंड, जब हमने उसको नोज एंड से देखा। अभी हमने ऐसा ही क्वेश्चन कराना है, मैंने जल्दी से इसकी, क्योंकि मैं अब इसका टॉर्क तो आप खुद निकाल लेना, आई ओमेगा ओमेगा पी से, ये मैं इसमें टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता, अभी आप मुझे पता है कर ही लोगे। क्यों, आई कैसे निकल जाएगा, बस यहाँ से आपको एम के स्क्वायर से आई निकाल लेना, क्योंकि आपको मास भी दिया है और के भी दिया है, इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेना, मास दिया है, तो आप यहाँ से जायरोस्कोपिक कपल की वैल्यू निकाल लोगे। अब क्या सीन है कि आपको फाइंड द उसकी डायरेक्शन बतानी है। अब यार देखो वही सेम चीज, एरोप्लेन दूसरा ले लेते हैं, ठीक है। अब आपने, ये सेम एरोप्लेन है, अब आपने इसको कहाँ से देखना है, यहाँ से देखना है, यहाँ से देख रहे हो, और इसका जो रोटर है वो एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, कैसे, एंटी क्लॉकवाइज, यहाँ से देख रहे हो, और ये रोटर कैसे कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है ना, क्वेश्चन में लिखा है ना एंटी क्लॉकवाइज, बिल्कुल लिखा है। तो ऐसा ही ये जो बनाया है मैंने, ये तो चलो कैसा भी बना लो, ठीक है। तो ये जो है आप यहां से देख रहे हो, रोटर एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, तो कैसे कर रहा है, ऐसे ऐसे, आप यहां से देख रहे हो रोटर कैसे कर रहा है मूव, एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, अंगूठा किधर की साइड आ रहा है, ये देखो, यहां से देख रहे हो, देखना भी बहुत इंपॉर्टेंट है कहां से देखते हैं, तो एंटी क्लॉक, अंगूठा इधर की साइड आ रहा है। जल्दी से अब मैं करता हूँ इस क्वेश्चन को, कितनी जल्दी अब हमसे क्वेश्चन होने लगेंगे, इधर की साइड होगा, तो अब ये लेफ्ट टर्न कैसे लेगा, ऐसे लेगा, सही बात है ना, लेफ्ट टर्न ऐसे लिया, तो एक्टिव आपने ऐसे लगाया, तो रिएक्टिव कैसे होगा, ऐसे होगा, तो अंगूठा इसकी तरफ करो, रिएक्टिव की तरफ, देखो ऐसे है, और उंगलियां किधर जा रही है मेरी, फिर ये वाला हिस्सा नीचे जा रहा है, तो इसने इसको कहाँ कर दिया, नोज को लिफ्ट कर दिया, देख लो ध्यान से, ये रिएक्टिव की तरफ अंगूठा गया, तो ऐसे, कैसे, ऐसे, जब ये मेरा अंगूठा इधर की साइड जा रहा है, तो ये वाला हिस्सा जो नोज है, देखो लिफ्ट हो गया है,
कैसे? ऐसे लिफ्ट हो गया है, और ये जो टेल है ये क्या होगी? डिप हो जाएगी। ठीक है, तो ऐसे ये क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर है आप चेक कर लेना, 28 पॉइंट आ रहा था क्या, किलो न्यूटन मीटर में। ठीक है, और जो नोज है जो भी अप हुआ और टेल डाउन होगी। अब मुझे ऐसा लगता है कि ये एरोप्लेन वाले क्वेश्चन अब आपको दिक्कत कभी भी क्रिएट नहीं करेंगे। कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप इसको बड़े आराम से कर लोगे। नेक्स्ट जो मेरा टारगेट है अब लेक्चर नंबर 3 में, एक्चुअली मैं टोटल 4 लेक्चर बनाने की कोशिश करूंगा। लेक्चर 3 में हम शिप्स के बारे में पढ़ेंगे, नेवल शिप्स के बारे में, और रोटर टाइप के क्वेश्चन है जो कि गेट 2019 के सेट 2 में आया है। उसमें बियरिंग के ऊपर जो जायरोस्कोपिक कपल लगता है उसके ऊपर जो क्वेश्चन है वो वाला क्वेश्चन मैं कराऊंगा, और जो कंसेप्ट है शिप वाला और उसके ऊपर एक क्वेश्चन एस रतन बुक से देख लूँगा, कोई दिक्कत नहीं, उससे हम कर लेंगे। और लेक्चर नंबर 4 में हम ऑटोमोबाइल में जो जायरोस्कोपिक कपल लगता है उसको देखें। फिर मुझे ऐसा लगता है कि तब कोई भी केस आपको नहीं रहेगा, बिल्कुल बेसिक से लेकर हम एडवांस लेवल हमने इसका कंप्लीट कर देंगे। तो लेक्चर को एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सो दैट मेरे को भी एक कॉन्फिडेंस मिलता है कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखते हैं, उसे पसंद करते हैं, चाहे लाइक का बटन मत दबाएं, कोई बात नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में अगर पहुँचे तो मुझे अच्छा लगेगा, व्यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा आएँ। ठीक है, कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा लगा, उसे बहुत अच्छा लगता है, ये कोई डायलॉग नहीं है। सामने वाले जब टीचर होता है ना, जब वो ऐसे ही पढ़ाता है किसी को हेल्प के लिए, तो उसको बस वो कमेंट्स है ना वही मोटिवेट करते हैं, और कोई तो कुछ मिलता नहीं है, देखो। ठीक है, तो यही रीज़न है कि मेरे को बहुत अच्छा लगता है कि अगर आप अच्छे कमेंट करके मेरे को बताएंगे, बुरे भी कर सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अगर आपको पसंद आए तब भी बताएं, पसंद आए तो बिल्कुल बताएं। ठीक है, तो लेक्चर सुनने के लिए धन्यवाद।